ओह वाह, देखो बच्चों कितना प्यारा बेबी है और एक ब्लॉक्स के ऊपर बैठा है। चलो बच्चों, अब हम इन ब्लॉक्स की लोडिंग करेंगे ट्रक के अंदर। चलो बच्चों, पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो। ओह वाह, देखो बच्चों कितना प्यारा जेसीबी है, कितना प्यारा लग रहा है। चलो इसे हम लेकर चलेंगे लोडिंग के लिए। चलो जल्दी आ जाओ, आओ आओ आओ, देखो। चलो अब हम इस बेबी को यहाँ से हटाएंगे। चलो तुम हटो यहाँ से और बैठो इस बाइक के ऊपर, जो कि बहुत ही प्यारी लग रही है। चलो अब हम इस जेसीबी के अंदर लोड करेंगे इन ब्लॉक्स को। देखो कितने प्यारे लग रहे हैं। चलो अब इसे इसके अंदर रखते हैं। चलो अब और देखते हैं। वाह कितने प्यारा है, ये तो येलो कलर का है। चलो इसे रखते हैं। चलो यहाँ देखते हैं, ओह ये तो ब्लू कलर का है। चलो इसे भी रखते हैं। चलो अब लेते हैं हम ग्रीन वाला, देखो कितना प्यारा लग रहा है। चलो अब देखते हैं कौन सा है, देखो कौन सा है कौन सा है। ओह ये देखो, ये तो येलो कलर का है। चलो इसे रखते हैं। चलो अब देखते हैं क्या है, ये है, ये तो पिंक कलर का है। चलो इसे भी रखते हैं। देखो ये फुल हो चुका है। चलो इसे आगे भेजते हैं। चलो जिसे भी जाओ यहाँ से। ओह नो, ये क्या, इसका तो कोई ड्राइवर ही नहीं है। चलो इसका ड्राइवर कहाँ है देखते हैं। देखो ये है इसकी ड्राइवर, ये तो एक डॉल है। चलो डॉल, इस गाड़ी को चलाओ जल्दी से। चलो इस जेसीबी की ड्राइवर बनो। देखो देखो, ये जेसीबी के अंदर बैठ चुकी है और जेसीबी चलाने के लिए तैयार है। चलो तुम जाओ आगे, जाओ जाओ जाओ। वाह वाह, अब चलो इन ब्लॉक्स को लोडिंग करने के लिए और गाड़ियाँ लेकर आते हैं। वाह देखो बच्चों कितना प्यारा ट्रक है। चलो इसे लेकर चलते हैं लोडिंग के लिए। चलो बच्चों, पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो। चलो इसको लेके चलते हैं। ओह नो, ये क्या, इसके अंदर तो हाथी है। चलो इसे नीचे उतारते हैं। चलो तुम यहाँ बैठो। चलो अब हम इस ट्रक को लेकर चलते हैं। ओह नो, ये क्या, इसका तो कोई ड्राइवर ही नहीं है। चलो इसका ड्राइवर लेकर आते हैं। देखो ये कौन है, ये तो एक प्यारा सा सुपर हीरो है जिसे हम आयरन मैन कहते हैं। चलो इसे इसका ड्राइवर बनाते हैं। चलो इसके अंदर बैठो और गाड़ी को चलाओ। चलो आगे लेकर आओ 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 आओ। देखो ये आ चुकी है लोडिंग के लिए। चलो अब हम लेंगे ब्लॉक्स को और इसके अंदर भरेंगे। देखो ये ट्रक भर रहा है। चलो अब और लेते हैं और डालते हैं। देखो ये पूरी तरह से भर रहा है। चलो जल्दी से और लेते हैं। चलो और लेंगे और इसके अंदर रखेंगे। देखो अब तो पूरा फुल हो चुका है ट्रक। चलो अब इसे आगे भेजते हैं। चलो जाओ यहाँ से, जाओ जाओ जाओ। ओह वाह, देखो बच्चों कितना प्यारा जंपर ट्रक है। इसके अंदर मिट्टी के बर्तन लोडिंग है। चलो इसे नीचे उतारते हैं। चलो इसे उतारेंगे। चलो अब इसे पलट देते हैं इन सबको। देखो नीचे गिर रहे हैं, देखो ये नीचे गिर चुके हैं। चलो अब इस डंपर ट्रक को ठीक करेंगे और लोडिंग के लिए लेकर आएंगे। चलो आ जाओ लोडिंग के लिए। देखो ये आ चुका है लोडिंग के लिए। चलो बच्चों, पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो। चलो अब हम लेंगे इन ब्लॉक्स को और रखेंगे इन जिस डंपर ट्रक के अंदर। देखो ये बिल्कुल फुल हो चुका है। चलो एक दो और रखने की कोशिश करते हैं। देखो ये तो बिल्कुल फुल हो गया है। चलो अब इसे आगे भेजते हैं। चलो तुम यहाँ से जाओ जाओ, यहाँ से चले जाओ।